दुनिया से करोड़ों साल पहले विलुप्त हुए ऐसे जानवर जिनकी आवाज आपको एक बार जरूर सुननी चाहिए। तो अभी इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दो, नहीं तो ये मकड़ी आपको रात में आकर काट लेगी। नंबर 1, अर्जेंटिनोरस। ये दुनिया का सबसे बड़ा डायनासोर का प्रजाति था। खतरनाक होने के बावजूद ये काफी शांत स्वभाव का था। इसकी आवाज कुछ ऐसी थी। नंबर 2, टाइटैनोबोआ स्नेक। ये इतिहास का सबसे बड़ा और लंबा सांप माना जाता है, जिसकी लंबाई 50 से 60 फुट हुआ करता था और इसका वजन लगभग 100 से 1200 टन हुआ करता था। और टाइटैनोबोआ का आवाज कुछ ऐसा था।